ଭିଲେଜ ସଙ୍ଗ ଗାଉଁଲି ଗୀତ ଯାହା ମୌଖିକ ଆକାରରେ ଗ୍ରାମ୍ୟ ଜୀବନର ଜୀବନଶୈଳୀ ଉପରେ ପ୍ରାୟତଃ ପର୍ଯ୍ୟବେସିତ। ଅନ୍ୟମାନଙ୍କ ଉପରେ ଏହି ଗାଉଁଲି ଗୀତର ପ୍ରଭାବ ସେତେଟା ନଥିଲେ ମଧ୍ୟ ଅଧିକ ଗୁରୁତ୍ୱ ବହନ କରିଛି ଏହି କବିତାର ସ୍ରଷ୍ଟାଙ୍କ ଉପରେ। ଆସ ନଜର ପକାଇବା ତାଙ୍କ ଉପରେ। वी हैव टू लुक अपन अबाउट द पोएट। सरोजिनी नायडू वाज ए चाइल्ड प्रोडिजी, फ्रीडम फाइटर एंड पोएट। सरोजिनी नायडू जड़े बाल्य चपलमती प्रतिभा संपन्न, एकाधार जड़े स्वाधीनता संग्रामी एवं कवि मध्य। शी वाज बॉर्न इन हैदराबाद ऑन फेब्रुआरी 13, 1879। से फेब्रुआरी 13, 1879 हैदराबाद वर्तमान आंध्र प्रदेश राजधानी रे जन्मग्रहण करथिले। एक बेंगली ब्राह्मण परिवार रे। शी वाज ए प्रोलिफिक राइटर। से जड़े सृजनात्मक लेखिका थिले। शी गेव अप हर लिटरेरी कैरियर टू जॉइन द फ्रीडम स्ट्रगल लेड बाय महात्मा गांधी। महात्मा गांधी नेतृत्व में स्वाधीनता संग्राम रे जोग देवाई से निजर साहित्य साधनारू संन्यास नेले। शी वाज द फास्ट इंडियन वुमेन टू बिकम द प्रेसिडेंट ऑफ द इंडियन नेशनल कांग्रेस एंड द फास्ट वुमेन टू बिकम द गवर्नर ऑफ उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्यपाल एवं भारतीय जातीय कांग्रेस सभापति भाव में से थिले प्रथम भारतीय महिला। शी वाज पॉपुलरली नोन एज द नाइटिंगेल ऑफ इंडिया। से तांको कविता पाई भारतर बुलबुल भाव में परिचित। द पोएम विलेज सॉन्ग appeared in her book titled The Golden Threshold, first published by Dudo Press, London in 1905। लंडन डुडो प्रेस द्वारा 1905 प्रकाशित दि गोल्डन थ्रेशोल्ड नामक पुस्तकर प्रथम संस्करण में यही गाउली गीत विलेज सॉन्ग कविताटी प्रकाश पाइथिला। सी पास्ड अवे इन 1949। देश स्वाधीन होबार ठीक 2 वर्ष पर 1949 से ए संसार को अलविदा कही चली जाइथिले दूर को, बहु दूर को, अपहंच इलाका को। साहित्य जगतरू संन्यास नहीं भारतर स्वाधीनता संग्राम रे जोग देइथिबा ए महान त्यागी सारा जीवन पालटि जाइछि आम पई एक कविता। ए महान वीरांगिनी हु प्लंग्ड इनटू द नेशनल स्ट्रगल फॉर फ्रीडम with all the zest and fire she possessed, whose whole life became a poem and a song। यही अमर आत्मा को क्लियर फंडामेंटाल सह सलामत श्रद्धा सुमन पूर्वक बारंबार सलाम करुछि। हाँ, यही कवितार डुबिबाकू कवितार प्रत्येक पंक्तिर स्वाद चाखिबा पूर्वरु आमको यार पृष्ठभूमि उपरे नजर पकाइबाकू पड़िबो। बिफोर थ्रोइंग आवर आईज टू द stanzas line by line, take a close look about the poem। India has a long tradition of folk poetry which has largely been oral। भारत में लोक कवितार एक दीर्घ परंपरा रही जहाँ मुख्यतः मौखिक अर्थात लिखित नुहे। इट डील्स विथ कस्टम्स, बिलीफ्स, ट्रेडिशंस, सुपरस्टिशंस, सिंपल जॉय एंड सरोज ऑफ पीपुल, particularly those living in a rural setting। यही गाउली गीत ग्रामांचल बास करुवा लोकों रीतिनीति, विश्वास, परंपरा, अंधविश्वास, साधारण सुख और दुख सह जड़ित। दीज आर ट्रीटेड विथ डायरेक्टनेस एंड सिंपलिसिटी। एगुड़िक लोकों साधा सीधा सरलता सह संबंधित। फोक पोएट्री एम्स एट प्रेजेंटिंग कलेक्टिव लाइफ। ग्राम्य सामूहिक जीवन को उपस्थापना करवा ही यही लोकगीतर मूल उद्देश्य। इट वाज यूजुअली नर्चर्ड बाय वांडरिंग मिनिस्ट्रेल्स, हेन्स इट वाज रिसाइटेटिव। बुली बुली संगीत परिवेषण करुथिबा मध्ययुगीय संगीतज्ञ मानक द्वारा यही गीतर विकास और अभिवृद्धि करा जाउथिला। एणु यह थिला एक प्रकार गान, सलाप और कहानीयुक्त एक साधारण संगीत। Folk lyrics do not make excessive demands upon the reader and their simplicity, vocabulary and imagery are drawn from
एव्रीडे सीन्स एंड साइट्स। लोकगीत गुड़िक पाठक उपरे अत्यधिक गुरुत्व बहन करे नहीं। पाठक यह गंभीरता सह विचार करे नहीं, किंतु गाउली गीतर सरलता, शब्दकोश एवं चित्रगुड़िक ग्रामीण परिवेशर दैनंदिन दृश्य एवं दर्शनीय स्थान अंकित। सरोजिनी नायडू हैज कैप्चर्ड ऑल दीज क्वालिटीज ऑफ ट्रेडिशनल फोक पोएट्री इन हर पोएम्स। सरोजिनी नायडू तांको कवितारे पारंपरिक लोक कवितार यही समस्त गुण को काबू करिसेंती, तोली धरिसेंती निज कवितारे। इन दिस पोएम आर प्रेजेंटेड द वॉइस ऑफ ए मदर प्लीडिंग with her daughter to wait for her betrothed to arrive, and that of the daughter who wishes to run off to the forest and remain a child। यही कवितारे जने माँ ता झील को खूब शीघ्र हेबाकु थिबा विवाह बंधन रे बांधिबा पई अपेक्षा करिबाकू एवं झीलटी जंगल को पळाइबाकू और जड़े अल्प बयसर बालिका परी रहिबाकू इच्छा करुथिबार स्वर उपस्थापित होइछि। कवितारे मजिबाकू आस एहार मुखबंध उपरे दृष्टि देबा। लेट अस फोकस ऑन लीड इन। मैरिज इज एन इम्पोर्टेंट इवेंट इन ए पर्सन्स लाइफ। जड़े व्यक्तिर जीवन में विवाह एक गुरुत्वपूर्ण घटना। पेरेंट्स वांट टू सी देयर चिल्ड्रेन हैप्पीली मैरिड एंड सेटल्ड। पितामाता सेमानक पिलामानक एक स्थिर सुखद दाम्पत्य जीवन देखा चाहती। इन दिस पोएम हाउएवर ए यंग गर्ल डज नॉट विश टू गेट मैरिड। यही कवितारे किंतु जड़े तरुणी विवाह करने को इच्छा करती नहीं। रीड द पोएम टू फाइंड आउट व्हाई द गर्ल टेक्स सच ए डिसीजन। झीलटी एपरी निष्पत्ति कहीं निए जानापी कविताटी को पढ़। झीलटी पार्थिव अस्थायी सुख वैवाहिक जीवन विरत रही चली जाऊँगी जंगलर चिरंतन सुख बनानी परिवेश को। व्हिच इज परपेचुआल। बुझुना मार मन। माँ ता झील को पचारुछि ता मन मध्य उंकी मारुथिबा किछि संदेहपूर्ण प्रश्न। हनी चाइल्ड उइदर आर यू गोइंग। गेली झील कुआड़े जाऊछु। वुड यू कास्ट योर जोएल्स ऑल टू द ब्रिजेस ब्लोइंग। बहुथिबा पवन को तोर गहना गांठी तक सबू फोपाड़ी देबू कि। एठारे बहुथिबा दलका दलका झांक पवन को सूचाइबा पई ब्रिजर प्लूराल फॉर्म व्यवहार करा जाइछि। वुड यू लीव द मदर हु ऑन गोल्डन ग्रेन हाज फेड यू। सुस्वादु खाद्य खुआई छोटरू बड़ करिथिबा ए माँ को तू कौन पर करदेबू कि। वुड यू ग्रीव द लभर हु इज राइडिंग फोर्थ टू वेड यू। घोड़ा चढ़ी बाहा हेबाकू आसुथिबा तो बर को कौन दुख देबू कि। यही भली प्रश्न माँ पचारिछि तार गेली झील को। दी मदर पुट्स डिफरेंट क्वेश्चंस टू हर बिलव्ड डॉटर इन द पोएम विलेज सॉन्ग। यही विलेज सॉन्ग कवितारे माँ ता गेली झील को भिन्न भिन्न प्रश्न पचारुछि। प्रेजेंट सिंपल ऑफ नेचुरल फैक्ट। दी मदर क्वेश्चन्स हर व्हेयर सी इज गोइंग टू। से कुआड़े जाउछि बोली माँ पचारुछि। दी मदर वांट्स टू नो दैट whether she would cast all her jewels to the breezes blowing and leave mother who has fed her delicious food। से बहुथिबा पवन को तार सबु अलंकार फोपाड़ी देव एवं ताकू भल सुस्वादु खाद्य खुआइथिबा तार माँ को कौन भूली जीव कि बोली माँ जानिबाकू चाहिछि। दी मदर ऑल्सो इनक्वारीज हर whether she would grieve the lover who is riding forth to wed her। घोड़ा चढ़ी ताकू बाहा हेबाकू आसुथिबा ता बर को कौन दुख देव कि बोली मध्य माँ ता झील को पचारुछि। इनडायरेक्ट स्पीच ऑफ इफ क्लॉज इन क्वेश्चन पैटर्न। नॉट हेजिटेटिंग बाय द क्वेश्चंस आस्क्ड द हनी चाइल्ड रिप्लाइज इन ए स्टेबल माइंड। मार प्रश्न रे विचलित न होई धीर स्थिर भाव में झीलटी उत्तर रखिछि। मदर माइन टू द वाइल्ड फॉरेस्ट आई एम गोइंग। माँ मु सही घंच जंगल को जाउछि। व्हेयर अपन द चंपा बर्ड्स आर ब्लोइंग।
ଯେଉଁଠି ଚମ୍ପା ଗଛର ଡାଳରେ ଚମ୍ପା ଫୁଲ ଫୁଟୁଛି। ଦି କୋଏଲ ହଣ୍ଟେଡ୍ ରିଭର ଆଇଲ୍ସ ହୋୟାର ଲୋଟସ୍ ଲିଲିଜ୍ ଗ୍ଲିଷ୍ଟେନ୍। ଆଉ ମା ଜାଣିଛୁ, ସେହି ଜଙ୍ଗଲର ନଦୀ ମଧ୍ୟସ୍ଥ ଦ୍ୱୀପପୁଞ୍ଜକୁ କୋଇଲି ସଦାବେଳେ ଆସେ ଏବଂ ନଦୀର ପରିଷ୍କାର ପାଣିରେ ପଦ୍ମ ଓ କଇଁ ଫୁଲମାନ ମଧ୍ୟ ଚକଚକ କରେ। ଦି ଭଏସ୍ ଅଫ୍ ଦ ଫେରି ଫକ୍ ଆର୍ କଲିଂ ମି ଓ ଲିସିନ୍। ମା, ତୋତେ କ'ଣ ଶୁଭୁନାହିଁ? କାହିଁକି ମୋ ପଥ ଓଗାଳୁଛୁ? ଶୁଣେ, ମୋତେ କେମିତି ପରୀମାନେ ଡାକୁଛନ୍ତି, ସୁନ୍ଦର ଚିର ଆନନ୍ଦ ସଙ୍ଗୀତ ଗାଉଛନ୍ତି। ଏହି ଷ୍ଟାଞ୍ଜା 2ରେ ଝିଅଟି ପ୍ରକୃତିର ଚିରନ୍ତନ ସୁଖକୁ ଆପଣାଇ ନେଇଛି। ଦି ଡଟର ୱାଣ୍ଟସ୍ ଟୁ ଗୋ ଟୁ ଦ ୱାଇଲ୍ଡ ଫରେଷ୍ଟ ଇନହାନ୍ସଡ୍ ବାଇ ଦ ଚମ୍ପା ବର୍ଡସ୍ ବ୍ଲୋଇଂ ଅନ୍ ଦ ଚମ୍ପା ବଜ୍। ଚମ୍ପା ଡାଳରେ ଫୁଟିଥିବା ଚମ୍ପା କଢ଼ର ଶୋଭାରେ ପରିବର୍ଦ୍ଧିତ ଜଙ୍ଗଲକୁ ଯିବାକୁ ମନ କରିଛି ଝିଅଟି। ଆଣ୍ଡ ଦି ରିଭର ଆଇଲ୍ସ ଆର୍ ଫ୍ରିକ୍ୱେଣ୍ଟଲି ହଣ୍ଟେଡ୍ ବାଇ କୋଏଲ୍ସ। ନଦୀ ଦ୍ୱୀପପୁଞ୍ଜକୁ କୋଇଲି ସଦାବେଳେ ଆସେ। ଦି ରିଭର ଇଜ୍ ଫୁଲ୍ ଅଫ୍ ଲୋଟସ୍ ଆଣ୍ଡ ଲିଲିଜ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଗ୍ଲିଷ୍ଟିନ୍। ନଦୀରେ ପଦ୍ମ ଓ କଇଁ ଫୁଲଗୁଡ଼ିକ ଚକଚକ କରନ୍ତି। ଦି ମ୍ୟୁଜିକ୍ ଅଫ୍ ନେଚର ଆଟ୍ରାକ୍ଟସ୍ ହର୍ ଟୁ ଗୋ ଟୁ ଦ ୱାଇଲ୍ଡ ଫରେଷ୍ଟ। ପ୍ରକୃତିର ସଙ୍ଗୀତ ଝିଅଟିକୁ ଜଙ୍ଗଲକୁ ଯିବାକୁ ଆକର୍ଷଣ କରେ। ଝିଅଟି ବିବାହ ବନ୍ଧନରୁ ଦୂରେଇ ଯିବାର ଇସାରା ପାଇବା ପରେ ମା ତା ଝିଅକୁ ସାଂସାରିକ ଜୀବନର ସୁଖଲୋଭ ଦେଖାଇଛି ଏବଂ କହୁଛି, ହନି ଚାଇଲ୍ଡ, ଦି ୱାର୍ଲ୍ଡ ଇଜ୍ ଫୁଲ୍ ଅଫ୍ ପ୍ଲିଜର। ଗେଲି ଝିଅ, ସଂସାର ହେଉଛି ସୁଖପୂର୍ଣ୍ଣ। ଅଫ୍ ବ୍ରିଡାଲ ସଙ୍ଗସ୍, ବିବାହ ସମୟରେ ବୋଲାଯାଉଥିବା ମାଙ୍ଗଳିକ ଗୀତ। କ୍ରାଡାଲ ସଙ୍ଗସ୍, ନାନାବାୟା ଗୀତ, ଛୋଟ ଛୁଆଙ୍କୁ କୋଳରେ ଧରି ବୋଲାଯାଉଥିବା ସୁମଧୁର ଗୀତ। ଆଣ୍ଡ ସାଣ୍ଡାଲ ସେଣ୍ଟେଡ୍ ଲିଜର, ବିଳାସପୂର୍ଣ୍ଣ ଅବସର ସମୟ। ଏ ସବୁର ମିଶ୍ରଣରେ ସାଂସାରିକ ଜୀବନ ସୁଖପୂର୍ଣ୍ଣ। ତେଣୁ ସାଂସାରିକ ଜୀବନକୁ ଆପଣାଇବା ପାଇଁ ମା ତା ଝିଅକୁ ପ୍ରବର୍ତ୍ତାଇଛି। ମା ତା ଝିଅକୁ ଆହୁରି ମଧ୍ୟ କହିଛି, ୟୁଅର ବ୍ରିଡାଲ ରୋବ୍ସ ଆର୍ ଇନ୍ ଦ ଲୁମ୍। ତନ୍ତରେ ତୋ ବିବାହ ପୋଷାକ ବୁଣା ହେଇଛି। ସିଲଭର ଆଣ୍ଡ ସାଫ୍ରନ୍ ଗ୍ଲୋଇଂ, ଯାହା ଧଳା ଏବଂ କେଶରୀ ରଙ୍ଗରେ ଚମକୁଛି। ୟୁଅର ବ୍ରିଡାଲ କେକ୍ସ ଆର୍ ଅନ୍ ଦ ହର୍ଥ। ତୋ ବାହାଘର ପାଇଁ ପିଠାମିଠା ତିଆରି ହୋଇଛି। ଓ ହୋୟାର ଆର୍ ୟୁ ଗୋଇଂ। ସଂସାରର ଏ ସମସ୍ତ ସୁଖକୁ ଛାଡ଼ି ତୁ କୁଆଡ଼େ ଯାଉଛୁ? ମା ତା ଝିଅକୁ କରିଛି ଏହିଭଳି ପ୍ରଶ୍ନ। ଆକର୍ଡିଂ ଟୁ ଦ ମଦର, ଦି ୱାର୍ଲ୍ଡ ଇଜ୍ ଫୁଲ୍ ଅଫ୍ ହାପିନେସ୍। ମା ମତରେ ସଂସାର ସୁଖପୂର୍ଣ୍ଣ। ସି ଟେଲ୍ସ ହର୍ ଡଟର ଆବାଉଟ୍ ଦ ଜୟ ଅଫ୍ ବ୍ରିଡାଲ ସଙ୍ଗସ୍, କ୍ରାଡାଲ ସଙ୍ଗସ୍ ଆଣ୍ଡ ସାଣ୍ଡାଲ ସେଣ୍ଟେଡ୍ ଲିଜର। ବିବାହ ଗୀତ, ନାନାବାୟା ଗୀତ ଏବଂ ବିଳାସପୂର୍ଣ୍ଣ ଅବସର ସମୟର ସୁଖ ସମ୍ବନ୍ଧରେ ମା ତା ଝିଅକୁ ବୁଝାଇଛି। ଦି ମଦର ହାଜ୍ ଅଲସୋ ଆରେଞ୍ଜଡ୍ ସିଲଭର ଆଣ୍ଡ ସାଫ୍ରନ୍ ଗ୍ଲୋଇଂ ବ୍ରିଡାଲ ରୋବ୍ସ ଇନ୍ ଦ ଲୁମ୍ ଆଣ୍ଡ କେପ୍ଟ ବ୍ରିଡାଲ କେକ୍ସ ଅନ୍ ଦ ହର୍ଥ ଫର୍ ହର୍ ମ୍ୟାରେଜ୍। ମା ତା ଝିଅ ବାହାଘର ପାଇଁ ବିବାହ ପୋଷାକ ଓ ପିଠାମିଠା ତିଆରି କରିଛି। ଦି ଭ୍ୟୁ ଅଫ୍ ଦ ମଦର ଟୁ ହର୍ ହନି ଚାଇଲ୍ଡ ଇଜ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଦି ସେଲିବ୍ରେସନ୍ ଅଫ୍ ମ୍ୟାରେଜ୍ ଆଣ୍ଡ ହାପି ମୋମେଣ୍ଟସ୍ ୱିଥ୍ ଦ ଫ୍ୟାମିଲି ଆଫ୍ଟର ମ୍ୟାରେଜ୍ ଆର୍ ଏନ୍ଜୟେବୁଲ୍। ବୈବାହିକ ଜୀବନ ଏହିପରି ସୁଖପ୍ରଦ ବୋଲି ମା ତା ଝିଅକୁ କହିଛି। ଏହି ଶେଷ ଷ୍ଟାଞ୍ଜାରେ ଝିଅଟି ମିଛିମିଛିକା ଦାମ୍ପତ୍ୟ ଜୀବନର ସୁଖଠାରୁ ଦୂରେଇ ପ୍ରକୃତିର ସଙ୍ଗୀତ କୋଳକୁ, ଯାହା ଚିରନ୍ତନ ସୁଖର ଉତ୍ସ, ସେହି ଜଙ୍ଗଲକୁ ଯିବା ପାଇଁ ତା ମାଆକୁ କହିଛି। ଦି ବ୍ରିଡାଲ ସଙ୍ଗସ୍ ଆଣ୍ଡ କ୍ରାଡାଲ ସଙ୍ଗସ୍ ହାଭ୍ କଣ୍ଡେନ୍ସ ଅଫ୍ ସରୋ। ବାହାଘର ଗୀତ ଏବଂ ନାନାବାୟା ଗୀତରେ ଅଛି ତାଳ ଦେଇ ଆସୁଥିବା ଦୁଃଖ ପରେ ଦୁଃଖ, ଅର୍ଥାତ୍ ସାଂସାରିକ ଜୀବନ ଦୁଃଖପୂର୍ଣ୍ଣ। ଦି ଲାଫ୍ଟର ଅଫ୍ ଦ ସନ୍ ଟୁଡେ, ଦି ୱିଣ୍ଡ ଅଫ୍ ଡେଥ୍ ଟୁମୋରୋ। ଆଜିର ସୁଖ ବଦଳିଯାଏ ଆସନ୍ତାକାଲିର ଦୁଃଖରେ। ମରିଚିକା ପରି କ୍ଷଣିକ ସୁଖ ପଛରେ ଗୋଡ଼ାଇ ମଣିଷ ପାଏ ଖାଲି ଦୁଃଖ ହିଁ ଦୁଃଖ। ଫାର୍ ସୁଇଟର ସାଉଣ୍ଡ ଦ ଫରେଷ୍ଟ ନୋଟ୍ସ ହୋୟାର ଫରେଷ୍ଟ ଷ୍ଟ୍ରିମ୍ସ ଆର୍ ଫଲିଂ। କିନ୍ତୁ ଝରଣାର କୁଳୁକୁଳୁ ସଙ୍ଗୀତର ଧ୍ୱନିରେ ପ୍ରକମ୍ପିତ ହେଉଥିବା ପ୍ରକୃତିର ସଙ୍ଗୀତ, ଯାହା ପବନ, ଝରଣା, ପକ୍ଷୀମାନଙ୍କର ମିଳିତ ସ୍ୱରର ସମ୍ମିଶ୍ରଣ, ସଦାସର୍ବଦା ଚିରନ୍ତନ ସୁଖର ଉତ୍ସ।
जहा दाम्पत्य जीवन ठारू अधिक मधुर। ओ मदर माइन आई कैन नॉट स्टे दि फेरी फॉक आर कॉलिंग। माँ ये क्षणिक सुख पाई मु एठारे रही पारिबि नाही। मते प्रकृतिर संगीत डाकिलाणी। से चिरंतन सुखप्रद आनंदर उत्स को मु चलीजी जहा शांति एवं समृद्धिर मार्ग। दि गर्ल इज बॉन्डेड स्ट्रांगली विथ नेचर एंड फील्स अनविलिंग टू बी शिफ्टेड इनटू ए मैरिटल बॉन्ड विथ मटेरियल प्लेजर्स और प्रस्परस। झीटी प्रकृति सह होइछि बंधनयुक्त एवं भौतिक सुख सह जड़ित वैवाहिक बंधन रे बांधी हेबा पई होइछि अनिच्छुक। सी टेल्स हर मदर दैट द ब्रिडल सॉन्ग्स एंड क्राडल सॉन्ग्स हैव प्लेजर बट दे आर शॉर्ट लिव्ड। विवाह गीत नानाबाया गीत रे अछि सुख किंतु क्षणस्थायी बोली झीटी ता माँ को कहिछि। टुडेज हैप्पीनेस मे बी टुमॉर्स सरो इन ए मैरिड लाइफ। वैवाहिक जीवन रे आजिर सुख होई पारे आसंता कालीर दुख। दि चार्म ऑफ द स्ट्रीम्स फॉरेस्ट दि सॉन्ग्स ऑफ द कोयल आर एंडलेस सोर्स ऑफ प्लेजर। झरणार सुंदरता जंगल कोइलीर स्वर हेउछि सीमाहीन आनंदर उत्स। सो शी वांट्स टू स्टे बैक एट द विलेज टू एंजॉय दिस इटर्नल ब्यूटीज ऑफ द नेचर होल लाइफ। तेणु झीटी गाँव दूरे प्रकृतिर शाश्वत चिरंतन सुख को सारा जीवन उपभोग करने चाहिए। प्लीज क्लिक द आई बटन visible on the screen which will redirect you to watch other chapters from the channel concerned, or click the channel link below on the description box.